तो भाई यहाँ पे जो है ना टोयोटा करोला GLI के अंदर आप सोच रहे होंगे कि DRLs नहीं है, लेकिन है। ये यहाँ पे इसकी DRLs दी गई है। एक मिनट आपको ऐसे करके दिखाते हैं, ये देखिए ये इसकी DRLs है। थोड़ी अभी धूप है, उधर से सन आ रहा है, इसीलिए आपको सही नज़र नहीं आ रही होगी। तो भाई ये थोड़ा कंफ्यूजन था जो आपको बताना था। ये है टोयोटा करोला GLI मैनुअल, और ये देखिए फुल। ये गाड़ी अभी सेल पे लगी हुई है, जिसको खरीदनी है खरीदिए। नंबर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो अगली वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज़।